Hello guys, you all are watching official YouTube channel of Shiva Learning. You all can also visit us on www.shivalearning.in for more details. So this is the video about Uttar Pradesh NEET PG Counseling 2020. In this video, I will tell about the fees structure of each courses from each colleges and closing ranks of 2019 from each colleges so that you can do the counseling on that basis for the 2020. This video also contains lots of information about the important dates for the counseling, eligibility criteria and admission procedure etc. So I request all of you watch the video till last. One more thing, this is the counseling for only 50% seat. Remaining 50% seat is used to fill up through the All India quota. Okay, so let's start the video. UPPG Medical Admission 2020. In the Uttar Pradesh, we have total 891 MD or MS seat and 32 we have MDS seat. Okay. Now let's see what are the expected schedule for the medical admission or the counseling etc. Dates of online registration 3rd week of March 2020 and declaration of online merit list 3rd week of March 2020. Your online registration for the counseling will start in the 3rd or 4th week of the March. Let me tell the website from where you can do the registration. So this is the website of UP NEET PG. From here you can do your registration, you can do your payment, you can do your choice filling and you can get your allotment later. Okay. UP PG Medical Admission 2020 eligibility criteria. Okay. All those students who have passed from the Uttar Pradesh Medical Colleges for the MBBS and BDS seat, they are eligible for the Uttar Pradesh NEET PG 2020. Okay. Only those candidates who have passed MBBS BDS from Uttar Pradesh are eligible for the PG admission in government private colleges, state or deemed university. Okay. And also all such candidates who have passed MBBS BDS from outside of Uttar Pradesh are eligible for the admission only in the private dental college. जो बाहर के बच्चे हैं, बाहर से MBBS और BDS किए हैं, they are also eligible to apply for the counseling in Uttar Pradesh NEET PG. आपके counseling process क्या है? You have to do the registration, you have to do the choice filling, you have to do the payment and then releasing of the merit list, and then choice filling, etc. and the seat allotment. Okay. NEET PG important instruction. These are the important instruction. You can visit on website. You can also read there. Documents to carry at the time of the counseling. These are the documents you have to take at the time of the counseling or reporting to the college. Okay. And now you have some important information. Okay. So as I earlier told you that this is the website from where you can do your registration and counseling etc. This is the website www.updgme.in. Here you can get the official update for the NEET PG. Okay. If you want to know the official update, you have to visit this website. Okay. Now let's see our main important things. Okay. सबसे important चीज देखिए जिसके लिए video बनाई गई है. Correct. अब आप देख सकते हैं fee structure of each courses. अगर हम first में सुवार्ती medical college मेरठ की बात करें, ठीक है? तो इसके ट्यूशन फीस है 13.3 फॉर द क्लिनिकल कोर्सेज लाइक एमएस सीएनटी एमडी एनेस्थेसिया एमडी जनरल सर्जरी एमडी एमडी रेस्पिरेटरी मेडिसिन ईटीसी ऑल हैविंग द फीस ऑफ 13 ओवरऑल फीस आपका हो आ रहा 50 लाख दिस 50 लाख फीस इज फॉर ऑल 3 इयर्स ओके सेम वे दिस इज 50 लाख 50 लाख एंड एमएस जनरल सर्जरी द फीस इज लिटिल हायर दिस इज 64 लाख Okay. Same way you can check for the non-clinical branches also. Now you have Saraswati Institute of Medical Science, Hapur. Clinical and non-clinical, these are the branches, these are the fees. And non-clinical, these are the branches, these are the fees. And these are the, you have the tuition fees, security fees, hostel fees also. So you can check, I will give the link in the description from where you can also check. Okay. Now you have Sri Ram Murthy of Smarak Institute of Medical Science, MD Anesthesia. Okay. The fees here it is given one time security money, hostel fees, and tuition fees.
ओके द ओवरऑल फीस इज जस्ट नियर अबाउट 40 लैक्स. द फीस इज लिटिल हाई फॉर द एस आर एम बरेली एंड लेट मी टेल यू द एस आर एम बरेली इज ऑल्सो वेरी गुड कॉलेज ऑफ उत्तर प्रदेश. एंड देन यू हैव एम डी जनरल मेडिसिन द फीस इज ऑल्सो नियर अबाउट 40 लैक्स. ओके same way you can check for the school of medicines medical science and research Sharda University. For Sharda University the fees is going near about 47 lakh. Okay, for the clinical branches, for non clinical it is like 10 lakhs 9 lakhs etc. Now the Rohilkhand Medical College Hospital Bareilly, for the clinical branches, the like MD radio diagnostic, MD orthopedic stage, MD general medicine, MD pediatrics, etc. The fees is 22 lakhs, 22 lakhs, 22 lakhs. Overall, the fees is near about 40 lakhs, near about 49 lakhs, 48 lakhs, 48 lakhs, etc. Same way you can check for the Rama Medical College, and then you have Muzaffarnagar Medical College, and then you have Hind Institute of Medical Science Barabanki, and then you have Era Medical College Lucknow. These are the fees for the each branches. Har ek branches ka fees hai. And Career Institute of Medical Science Lucknow, and now you have Tirthankar Mahavir Medical College. The fees with each branch. Okay. ये छोटा सा ग्लांस था, ये ऑफिशियल ग्लांस है, मतलब ऑफिशियल पेजेस हैं. जितना जितना फीस 2019 में लगा है वो आपको डिटेल यहाँ पे बता दिया जा रहा. थोड़ा इसको ऑफिशियली बताया गया है ताकि लोगों को एक्चुअल में ट्रस्ट हो कि हाँ ये डेटा एक्चुअल है. ठीक है, वी हैव सम अदर इम्पोर्टेंट डेटा ऑल्सो वेयर द ऑल द कॉलेजेस आर इन द लिस्ट हैविंग द फीस स्ट्रक्चर हैविंग द कट ऑफ ऑल्सो. बट पीडीएफ में इसलिए बताया जा रहा ताकि ऑफिशियल डेटा है आपको ऑफिशियली आप तक पहुंच जाए. अगर आप देखना चाहते हैं कि कौन से रैंक तक लोगों को जो कॉलेजेस मिले हैं तो आप इसको सरस्वती इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस में देख सकते हैं. कुछ बच्चे हैं और इनका रोल नंबर है और ऑल इंडिया रैंक है. हाईएस्ट रैंक अगर आप देखेंगे तो 81852 रैंक तक जो सरस्वती इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंस है वहां पे बच्चों को पीजी सीट मिली है. ठीक है, लेकिन ये देखिए जो है ब्रांच जो सही नहीं है पैथोलॉजी का है. अगर ओबीएस गायनी वगैरह की बात करें तो आप देखिए 56,000 तक सीटें मिली है, 56-35. तो इस हिसाब से आप एक एनालिसिस कर सकते हैं. मैं ऑफिशियल जो सरस्वती की ऑफिशियल वेबसाइट है वहां से आपको ये डेटा प्रोवाइड कर रहे हैं ताकि आप लोग को कोई ट्रस्ट में प्रॉब्लम ना हो. ठीक है, और दूसरा अगर आप देखना चाहते हैं जो एसआरएम है श्री राम मूर्ति बरेली है उसका अगर आप देखेंगे तो जैसे कि आप देख सकते हैं रैंक आपका 30,000 34,000 65,000 78,000. ठीक है, ये आउटसाइडर बच्चे हैं जिनको यहाँ पे उत्तर प्रदेश में सीटें मिली हैं. क्या क्या मिली है, एमडी मेडिसिन, MD मेडिसिन. ठीक है, MD पेडियाट्रिक्स. देखिए इतने इतने रैंक पे लास्ट ईयर में सीटें मिली हैं. तो इसके हिसाब से आप एनालिसिस करके चेक कर सकते हैं कि कौन कौन से रैंक पे सीटें कौन कौन से ब्रांच लास्ट ईयर में उत्तर प्रदेश में मिली हैं. ठीक है, और अगर ऑफिशियल वेबसाइट से मैं फीस आपको दिखा दूं, फीस मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ लेकिन एक बार ऐसे आरम का फीस देख लीजिए ऑफिशियल से. अगर हम क्लिनिकल की बात करें, ठीक है, जैसे डर्मो का हो गया 40 लाख, क्लिनिकल एमडी जनरल मेडिसिन 40 लाख, पेडियाट्रिक्स 40 लाख. ठीक है, इस टाइप से फीस दिया है तो कोई बहुत ज्यादा इसका फीस नहीं है. ठीक है, स्टाइपेंड भी अच्छा है, 61,000 के नियर है. नॉन क्लिनिकल के भी फीस दिए गए हैं लेकिन थोड़ा सा रैंक अच्छा होना चाहिए इसके लिए. ठीक है, और अगर आप नीट पीजी की काउंसलिंग की बात करते हैं लाइक ऑल इंडिया कोटा की, तो उसके लिए भी इस वेबसाइट पे शिवा लर्निंग के वेबसाइट पे पूरा डिटेल्स दिया गया है. कब स्टार्ट होगा, व्हाट आर द इम्पोर्टेंट डेज, व्हाट आर द एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, रजिस्ट्रेशन फीस, काउंसलिंग ईटीसी एंड फी स्ट्रक्चर ऑफ द ईच कॉलेजेस. ठीक है, रैंक
50% रैंक कट ऑफ। सो ऑल इंडिया कोटा का भी दिया गया है, उत्तर प्रदेश का आपको बता दिया गया। सेम वे वी विल टेल फॉर द अदर्स ऑल्सो। एक और हमारे पास ऑफिशियल पीडीएफ पड़ी है शारदा यूनिवर्सिटी से। इसमें आप देख सकते हैं कि कौन से रैंक तक बच्चों को सीटें मिली है। जैसे आप देख सकते हैं एमडी एनेस्थीसिया द रैंक इज 76056 एंड देन यू हैव एमडी पेडियाट्रिक्स द रैंक इज रैंक आपका जो रैंक है वो है 37659। ठीक है, ये भी लगभग आपका ठीक है 37,000 तक है। यहाँ देखिए 33,000, 34,000, 38,000, 44,000, 48,000, 63,000, 84,000, इस हिसाब से लोगों को सीटें मिली हैं 19 में। तो ये ऑफिशियल डेटा है, इससे आई होप कि आप लोग को कुछ बेनिफिट मिलेगा। आप उसके हिसाब से अपनी काउंसलिंग 2020 में कर सकते हैं। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग। ओके, लेट मी टेल यू वन मोर थिंग। जैसे ये डेटा शुभारती के ऑफिशियल वेबसाइट से लिया गया है। ठीक है, आप देख सकते हैं कि डिप्लोमा अगर कोई लेना नहीं चाहता, डिप्लोमा छोड़ दीजिए, मैं आपको दिखाता हूँ। एनेस्थेसिया, एमडी एनेस्थेसिया, एमएस जनरल सर्जरी, एमएस जनरल सर्जरी ओबीसी का बच्चा है जिसका ये आपका नीट का रोल नंबर वगैरह है, और नीट की ऑल इंडिया रैंक है 60262, मतलब 60,000 पे एमएस जनरल सर्जरी मिली है। और शुभारती का फीस भी ज्यादा नहीं है। ठीक है, ओवरऑल फीस जो शुभारती का 40 के अराउंड है, तो 60,000 पे इनको सीटें मिली है। और एमएस जनरल सर्जरी में एक और लड़की है मल्लिका राय सिन्हा, जिनका रैंक है 7381, 73813, तो काफी हाई हाई रैंक है। लाइक 79543 रैंक है, 76941 रैंक है। ठीक है, तो इन लोगों को सीटें यहाँ पे एमएस जनरल सर्जरी वगैरह में मिल गया है। ठीक है, सेम में आप एमडी में देख सकते हैं, जैसे एमडी एमडी एमएस ईएनटी एमडी डर्मो, अगर हम डर्मो की बात करें तो आपकी रैंक गई है 59,59034। ठीक है, 59,034 और 36,000 भी गई है। इस हिसाब से आप बहुत सारे डेटाज हैं जो आपको एक ग्लांस देने के लिए बताया जा रहा है, ताकि आप एक अप्रोक्सीमेशन करके वेरीफाई करके चेक कर सकते हैं। ओके, ये ऑफिशियल डेटा लिया गया है ताकि आप लोग को कोई ट्रस्ट में प्रॉब्लम ना हो। ओके, और अगर उत्तर प्रदेश में जो सीट मैट्रिक्स की अगर आप बात करते हैं, ठीक है, तो ये आपका सीट मैट्रिक्स है, ये भी आपको डिस्क्रिप्शन में दिया जाएगा कितनी कितनी सीटें कहाँ कहाँ हैं, कौन कौन से कॉलेजेस में है। तो दिस लिंक्स आई विल ऑल्सो गिव यू। एंड वन मोर थिंग्स, जो लास्ट ईयर की रैंकिंग थी वो आप चेक कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि हाइएस्ट मार्क्स जो है 921 से स्टार्ट हुआ उत्तर प्रदेश में। नीट रैंक जो था वो 31 था, और कहाँ तक लोवेस्ट मिला है 600 651। नाउ यू हैव 604 593 573 560 550 540 400 580 एंड नाउ यू हैव 480 455 410 नाउ यू हैव 300 390 350 344 एंड लास्ट वन इज द 295 295 295, मतलब 295 तक आप लोग को यहाँ पे सीटें मिली हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको एमडी में सीटें मिली होंगी, लेकिन आपको इतने मार्क्स तक उत्तर प्रदेश में लास्ट ईयर जो है सीटें मिली हैं। ठीक है, 928 से स्टार्ट होके 295 तक। सो आई थिंक ये डेटा कुछ आप लोग को बेनिफिट करेगा। ठीक है, सो थैंक यू फॉर वॉचिंग। हैव नाइस डे, कीप एंजॉइंग एंड कीप लाफिंग।